जनजातीय क्षेत्र भरमौर में लगातार हो रही बारिश के बीच भूस्खलन ने एक बार फिर सड़क व्यवस्था को प्रभावित कर दिया है। भरमौर क्षेत्र के अंतर्गत डल-उरई सड़क मंगलवार सुबह भारी भू धसाव और भूस्खलन के कारण पूरी तरह क्षतिग्रस्त हो गई। पहाड़ी का बड़ा हिस्सा सड़क को तोड़ते हुए नीचे नाले में जा समाया, जिससे मार्ग पर वाहनों की आवाजाही के साथ पैदल आवागमन भी पूरी तरह बंद हो गया है। भूस्खलन के कारण सड़क का काफी हिस्सा बह जाने से स्थानीय लोगों को आवागमन में भारी दिक्कतों का सामना करना पड़ रहा है। मार्ग बाधित होने से क्षेत्रवासियों की रोजमर्रा की आवाजाही भी प्रभावित हुई है। गनीमत रही कि जिस समय पहाड़ी का हिस्सा सड़क पर गिरा, उस दौरान वहां से कोई वाहन या पैदल व्यक्ति नहीं गुजर रहा था। इससे एक बड़ा हादसा होने से टल गया। मार्ग बंद होने के बाद स्थानीय लोगों ने प्रशासन और संबंधित विभाग से जल्द मौके का निरीक्षण कर सड़क बहाली के लिए आवश्यक कदम उठाने की मांग की है। लगातार बारिश के चलते क्षेत्र में भूस्खलन का खतरा बना हुआ है। चंबा न्यूज एक्सप्रेस के लिए मुकेश कुमार गोल्डी की रिपोर्ट। Oh,